आज हम बात करेंगे श्वास रोगों के लिए घरेलू इलाज। दूध और पिपली पाउडर। पाव लीटर दूध में 5 पिपली डालकर गर्म करें। चीनी डालकर सुबह शाम पीने से सांस की नली के रोग जैसे कि खांसी, जुकाम, दमा, फेफड़े की कमजोरी तथा वीर्य की कमी आदि रोगों में राहत होती है। ध्यान दीजिएगा, आपको पाव लीटर दूध यानी 250 ml दूध में 5 पिपली, मग पिपली जो आती है, छोटी वाली छोटी पिपली आती है, वो 5 गिनकर डाल देनी है और उसको उबाल कर सुबह शाम आपको इसे पीना है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलें।